तू अपनी खताओं की तरफ देख कर मायूस न हो, उसकी रहमत की वुसात पे निगाह कर। 100 मरतबा तौबा करके तोड़ दी, निभा नहीं सका, तो एक बार फिर उसके दर पे आके देख, जबीने नियाज झुका के देख, तलब का दामन फैला के देख, नदामत के अश्क बहा के देख, उसके लुत्फो करम को आजमा के देख। तेरे आने में देर है, उसके राजी होने में देर नहीं होगी।